call me Pepsi. Your badsy is a हाय वेलकम टू श्वेता's vlogs। तो आज आप देख सकते हो कितना सुहाना मौसम है यहाँ पे। अर्ली मॉर्निंग अराउंड 5:30 को इतना अच्छा व्यू मिलता है मेरे रूम से एंड इट इज़ वेरी वेरी गुड टू सी एट। और ये है 7 तक का व्यू एंड यू कैन सी द माउंटेन्स इज फिल्ड विथ फुल फॉग एंड ड्यू ड्रॉप्स रेन आर कमिंग एंड आई रियली लव दिस। सो अभी हम चाह रहे हैं पूजा कराने के लिए to the other place, or on the way we'll go to temple and then we'll go to our chikmagalur back. So this is how it is looking and मुझे तो इतना मज़ा आ रहा है देखने के लिए। इतने नज़दीक से इतना अच्छा व्यू कभी नहीं मिलता एंड इतना क्लाउड्स जो फिल हुआ है माउंटेन्स के ऊपर, दिस इज़ वेरी रेयर एक्चुअली। मिस्ट तो होता है पर इतना सारा फॉग एक अक्यूमुलेट होना बारिश के मौसम में ही होता है एंड यू कैन सी हाउ वेट रोड इज। सो it is like raining all night, so it is like very cold and very foggy here and I just love the weather. जितना ब्यूटीफुल व्यू है उतना ही खराब रोड है यहाँ पे। आप देख सकते हो कितना यहाँ पे ये वेट रोड है कि आप स्लाइड हो सकते हो, यू विल बी लाइक मड्डी पडल के अंदर। तो इट इज़ वेरी डेंजरस टू राइड। और ये रोड है जो मैंने लास्ट वीडियो में बताया था एक और साइड का जहाँ पे ज़्यादा हेवी व्हीकल्स नहीं छोड़े जाते। सो यहाँ पे यही है बेनिफिट कि आप देख सकते हो कितना अच्छा नेचुरली फॉर्म वाटरफॉल एंड यस कर्वी ऑल्सो। और यहाँ पे दिस इज द व्यू वी गेट एंड आई हैव ऑलरेडी गॉन टू दैट फॉल्स एंड प्लेड। सो मैं सिर्फ यहाँ से पिक्चर्स ले रही हूँ, फोटोज ले रही हूँ और वीडियोस बना रही हूँ क्योंकि इफ़ आई गेट टू हेड देन इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू सिट ऑन बाइक। सो येस इट इज़ नाइस टू कम फ्रॉम दिस साइड ऑल्सो बिकॉज यू विल गेट really good weather and view from here, but only थोड़ा बहुत कार या बाइक या बसेस ही छोड़े जाते हैं, बट रोड इज़ वेरी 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 बैड एंड यू शुड बी रेडी फॉर दैट। और आप देख सकते हो कितना यहाँ पे भीगा हुआ है एंड सडल है। तो इट्स फाइन, लाइक इफ यू आर कॉन्फिडेंट इनफ टू राइड हियर यू कैन कम फ्रॉम दिस साइड ऑल्सो। इसलिए हम उस साइड से आते हैं और इस साइड से जाते हैं, सो वी कैन सी बोथ द साइड्स एंड कर्वी रोड्स होते हैं। तो इट इज़ नाइस बट बिट केयरफुल ऑफ राइडिंग इज़ नीडेड। और रोड बहुत ही गड्ढे से भरे होते हैं, सो कांट हेल्प, इट इज़ रेनी सीजन गाइज। यहाँ पे मैंने एक डेयर देखा था विच वॉज स्टैंडिंग वेरी नाइसली एंड पोजिंग, बट एज सुन एज आई गॉट डाउन एंड स्टार्टेड रिकॉर्डिंग, वो कहाँ पता चला कहाँ गया पता नहीं चला एंड इट वाज लाइक टोटली उसके ग्रुप के साथ था। सो इट वाज नॉट कमिंग आउट एट ऑल बट इट वाज स्टैंडिंग इनसाइड एंड स्टेयरिंग एट मी, सो कांट हेल्प इट। बहुत सारे नेचुरली फॉर्म्ड वाटर मिलते हैं आपको, स्ट्रीम्स मिलते हैं, तो देखने के लिए बहुत ही अच्छा होता है, फोटो क्लिक्स करने के लिए भी। बट रोड इज लाइक एज यू कैन सी वी आर लाइक जंपिंग एंड पम्पिंग एंड गोइंग एंड इफ इट इज़ अ रियल फन समटाइम्स बट वेरी वेरी बैड। So almost we are near to Chikmagalur and we have finished so many kilometers and this is एक place है जो कैफे कॉफ़ी डे से बना है। दिस इज़ कॉल्ड सराय और ये है एक रिजॉर्ट। इफ़ यू विजिट चिकमंगलूर आप ये विजिट करो, इट इज़ अ वेरी नाइस प्लेस। एंड यहाँ पे है ये है एम्बर वैली स्कूल विच इज़ ऑल्सो वेरी फेमस। और यहाँ से भी व्यू आप देख सकते हो, द माउंटेन्स आर विजिबल और हम ऑलमोस्ट रीच हो रहे हैं चिकमंगलूर। और थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।